ट्रेन वर्सेस एरोप्लेन। हाँ तो जिसने ट्रेन में सफर किया है वो लाइक ठोको और जो प्लेन में उड़ना चाहता है वो सब्सक्राइब करो। हाँ तो चलो देखते हैं कौन जीतेगा। वेल तो एक दिन में पूरे भारत में करीब 2 करोड़ लोग ट्रेन से सफर करते हैं, जबकि प्लेन से 3 से 3.5 लाख। अब इतने कम तो होंगे ही। कहा ट्रेन का टिकट बहुत सस्ता और प्लेन का इतना महंगा कि कईयों की तो पूरी सैलरी चली जाए। प्लेन ट्रेन के मुकाबले काफी जल्दी आपको पहुँच जाती है। साथ ही प्लेन में सुविधाएं भी ऊंचे लेवल की और ऊपर से बाहर का नजारा देखकर तो पर खर्चा भी ज्यादा प्लेन में है और पोल्यूशन भी ज्यादा प्लेन ही करती है। वैसे आप किस में बैठना चाहोगे कमेंट में जरूर से बताना। सो विनर इज ट्रेन।